50 ग्राम काली मिर्च का पाउडर, 150 ग्राम बताशे, हाँ वही बताशे जो हम अक्सर प्रसाद में इस्तेमाल करते हैं, दोनों को मिलाकर के घर में ही ग्राइंडर से पाउडर बनाइए। और इस पाउडर का 1 चम्मच यदि आप रात में सोते समय हल्दी वाले दूध से सेवन करते हैं तो आप जानते हैं कि सालों से परेशान कर देने वाला आपका नजला, आपको बार बार होने वाली खांसी, जुकाम और यहाँ तक कि अस्थमा के अटैक्स से आप बच सकते हैं। तो काली मिर्च 50 ग्राम और बताशे 150 ग्राम आज ही तैयार करें ये इतना उपयोगी पाउडर।